हेलो गाइस, आप देख रहे हैं ये हमारे सीलिंग फ़ैन है हैवेल्स का ES Neo 50। ठीक है, 50 वाट है, बहुत ही अच्छा फ़ैन है। तो ये आज हम आप देख रहे हैं हमारे जो लगे हुए हैं फ़ैन मस्जिद में, ये कलरफुल हैं, ब्लैक है और उसके बाद क्रीम है। तो बहुत सारे फ़ैन हैं, तो इनको आज हम ये देखिए हमारा एक ग्रीन कलर का लग रहा है। तो ये सारे फ़ैन आज हम हटाएंगे, ठीक है। और ये जो हमारे आप देख रहे हैं ES Neo 50, इन सब को आज हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।